में से हम लोग निकले हुए हैं चाय पीने। रात को कितना बज रहा है? 12। रात को 12 बजे हम लोग जा रहे हैं लोग स्टेशन पे चाय पीने, वो भी स्वाद के साथ, बिना टेस्ट का चाय। देख सकते हैं कौन कौन है मेरे साथ। हमरो देखा हुआ पानी हम अच्छा मन्नू सारा पैसा मन्नू जी पे कर रहा है। अभी मन्नू जी सारा पैसा पे कर रहे हैं, देख लीजिए कितनी हंसी मुस्कान है, कितने स्मार्ट भी लग रहे हैं आज। लग रहा है चढ़ाया लड़का चाय पीने के लिए। स्मार्ट लग रहे हैं मन्नू। कि रौला का गाड़ी है, रौला का घुमा रहा है राहुल गाड़ी दिया है घर पर रखने के लिए, घुमा रहा है रात के 12 हाँ देख लीजिए तेल बेचारा राहुल का खत्म कर दिया है। ना वही बैग ना वही बैग एक महंगा बीच में तेल था साला तेल में खत्म कर दिया है पूरा। आप देख सकते हैं बताए लोग आए हैं। आप लोग बिना बताए ये लोग इतना टीम चला है। देखिए ग्रुप से मीटिंग से निकला लोग, इतना लोग निकल गए हैं। पिल्ला को खाना खिला रहे हैं, पिल्ला को बात को बोले और बढ़ा दीजिए। आज तक सेव है, किसी बड़े कार्यक्रम के लिए पैसा निकाला जाएगा, वो अभी नहीं निकला है। काफी उतरो चाय के साथ। तो आज तक वाह क्या काम कर रहा है, कर भाई पकड़ रहा है। देख लीजिए कैसे कुत्ता को पकड़ रहा है, कुत्ता को पकड़ते हुए लड़का नहीं काटेगा भाई। एनमोल जी थोड़ा कुत्ता पकड़ लीजिए, तन बढ़िया से पकड़िए। देखिए कैसे खिला रहे हैं कुत्ता को। आज लग रहा है कभी खिला ही नहीं होंगे कुत्ता को, कितना मस्त खिला रहे हैं। अरे काट लिए काटेगा, दौड़। सचिन जी क्या कर रहे हैं जी? आप भी खिला लीजिए, कुत्ता को खिला रहे हैं। पप्पी है। चुम्मा ले लीजिए, चुम्मा ले लीजिए। बिस्कुट खा रहा है खिलाने को।